हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब। मैं आज एक और न्यू मेडिसिनल प्लांट लेके आ गई हूँ जो सेंचुरीज से आयुर्वेदा में यूज़ हो रहा है। आपने देखा होगा ये प्लांट, ये है अडुसा, जिसका साइंटिफिक नेम है एडाटोडा वेसिका। इसे वसाका, वासा या मालाबार नट भी कहा जाता है। हम इसे हिमाचल में बसूटी कहते हैं। आपके एरिया में क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताएं। आयुर्वेदा में इसे वसाका कहा जाता है और रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट हर्ब माना जाता है। कई हर्बल कफ सिरप में अडुसा का एक्सट्रैक्ट यूज़ किया जाता है। इसके लीव्स में अल्कलॉइड प्रेजेंट होते हैं जैसे बेसिसिन, बेसिसिनोन, वेसिसिनोल, जो लंग के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं। इसकी मेडिसिनल इम्पोर्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं। कफ एंड कोल्ड में इसके लीव्स का जूस या डिकॉशन, या हम काढ़ा जिसे बोलते हैं, यूज़ किया जाता है। ये म्यूकस को लूज करता है और ब्रीदिंग को इजी बनाता है। ट्रेडिशनल मेडिसिन में ये अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के सिम्टम को रिड्यूस करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। इसके लीव्स में एंटीबैक्टीरियल और एंटीमाइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो इन्फेक्शन को कंट्रोल करने में हेल्प करती हैं। कुछ ट्रेडिशनल रेमेडीज़ में इसे ब्लड प्यूरीफायर की फॉर्म में भी यूज़ किया जाता है। इसके लीव्स का पेस्ट कभी कभी इंजरी और स्किन इन्फेक्शन पर भी अप्लाई किया जाता है। ये इन्फ्लामेशन, हेमरेज, लोकल ब्लीडिंग जैसे पेप्टिक अल्सर, हेमोरॉइड, ब्लीडिंग डायरिया या हैवी पीरियड में भी यूज़ होता है। पायरिया में या मलेरिया फीवर में भी इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। मार्केट में हिमालय की कुछ एक आयुर्वेदिक मेडिसिन्स में आपको वसाका कॉमनली मिल जाएगा। ट्रेडिशनल रेमेडीज़ में यूजुअली विलेजेस में इसकी फ्रेश लीफ को क्रश करके उनका जूस निकाला जाता है और उसे हनी के साथ लिया जाता है। ये कफ के लिए काफ़ी पॉपुलर रेमेडी मानी जाती है। कुछ लोग इस जूस को सुबह एम्प्टी स्टोमक भी लेते हैं और अगर हनी अवेलेबल ना हो तो जिंजर जूस के साथ भी मिक्स किया जाता है। अब चलिए इस प्लांट के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी जान लेते हैं। इस प्लांट के आप वाइट फ्लावर देख रहे हैं, एकदम स्नेक माउथ जैसे शेप के होते हैं, जिससे फील्ड में इसे इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बचपन में हमने इसके फ्लावर तोड़कर उनका नेक्टर भी सिप किया है। इनके वाइट फ्लावर में हल्का सा स्वीट नेक्टर होता है जो बटरफ्लाई और बीज को अट्रैक्ट करता है। अडुसा की लीव्स का टेस्ट बहुत बिटर होता है, लेकिन इसी बिटरनेस में इसका मेडिसिनल पार्ट छुपा होता है। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, ये प्लांट पोल्यूशन टॉलरेट कर लेता है, इसीलिए रोड साइड एरिया में भी इजीली ग्रो करता है। ये प्लांट फंगल प्रोटेक्शन एंड पेस्ट कंट्रोल में भी यूज़ होता है। एक मज़ेदार बात है, चाइल्डहुड में डैडी जब प्लांट से अनराइप बनाना घर लेकर आते थे तो उनको इसी प्लांट के लीव्स में डालकर कार्टन में पकने के लिए रख देते थे। मे बी यही रीज़न होगा कि कोई इन्फेक्शन भी नहीं होगा, इंसेक्ट से प्रोटेक्शन भी मिल जाएगी और नेचुरल राइपनिंग में भी ये हेल्प करते होंगे। अब बात करते हैं इसकी कल्टीवेशन के बारे में। अगर आप इसे ग्रो करना चाहते हैं तो ये सनी या पार्शली शेडेड एरिया में इजीली ग्रो हो जाता है। इसे वेल ड्रेन्ड सॉइल पसंद है। स्टेम कटिंग से इसकी प्रोपेगेशन इजीली हो सकती है। इसीलिए अगर आप मेडिसिनल गार्डन बना रहे हो तो अडुसा डेफिनेटली एक ग्रेट एडिशन हो सकता है। और अब लास्ट में प्लांट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये प्लांट अकेंथेसी फैमिली को बिलोंग करता है। ये एक एवरग्रीन पेरिनियल श्रब है जो यूजुअली 1 to 3 मीटर तक ग्रो कर सकती है। इसके लीव्स बड़े बड़े और डार्क ग्रीन और थोड़े से बिटर टेस्ट के होते हैं।
स्प्रिंग सीजन में इस पर ब्यूटीफुल वाइट फ्लावर्स आते हैं जिनके ऊपर हल्की हल्की पर्पल स्ट्रीक्स आप यहाँ भी देख सकते हैं फ्लावर्स में। तो फ्रेंड्स, एक सिंपल सा श्रब अडूसा या वासका या जिसे हम एडाप्टोडा वेसिका भी कहते हैं, सिर्फ एक प्लांट ही नहीं बल्कि नेचर का एक पावरफुल हर्बल मेडिसिन है। अगर आपको प्लांट्स और नेचर से ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट पसंद है तो नेचर को ऑब्जर्व करते रहिए, क्योंकि नेचर के पास हर प्रॉब्लम का एक नेचुरल सॉल्यूशन ज़रूर होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक एन्जॉय नेचर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक्स। बाय बाय।